साथ कनेक्टेड है वीडियो इंटरव्यू के लिए। सो हाय जसलीन, सबसे पहले तो मैडम एक बार वो अपना ऑडियो सुना दो प्लीज। ओके, एक्चुअली उसके इतने सारे वर्जन्स हो चुके हैं कि मेरे खुद ही दिमाग में एक खिचड़ी बन चुकी है उसकी, बट आई ट्राई। हाँ, जो भी सुन रहा है अगर वो आंखें बंद करके सुनेगा तो ज्यादा रिलेट कर पाएगा। और इट गोज समथिंग लाइक, कोरोना महामारी से इस वक्त जूझने के लिए कुछ सावधानियां बरतनी जरूरी है। अपने मुंह पे फेस मास्क हमेशा लगा के रखिए जब आप घर से बाहर जाएं। सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना बहुत जरूरी है। अपने हाथ लगातार साबुन से धोते रहिए और अगर साबुन और पानी ना मिले तो अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर का उपयोग कीजिए। सुरक्षित रहिए, सजग रहिए। अरे वाह, दिन से जिन देवी की हम आवाज हर फोन कॉल से पहले सुन रहे हैं, वो देवी जी हैं कौन, कहाँ से हैं, क्या करती हैं, उनके बारे में बताओ पहले। तो मेरा नाम जसलीन भल्ला है और मैं एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट हूँ। एंड इससे पहले मैं काफ़ी देर तक एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट रही हूँ और स्पोर्ट्स चैनल पे मैंने काम किया।